नमस्कार। ये मेरी कविता उस वक्त मैंने लिखी थी जब मणिपुर कांड हुआ था। मणिपुर में जब नारी शक्ति को, बेटियों को नग्न करके दौड़ाया गया था और उनके अंगों को लोग ऐसे छू रहे थे। उस वक्त जो हालत थी मैं उस बयान नहीं कर सकती। कुछ अपने अंदर की अभिव्यक्ति मैंने इस कविता के माध्यम से आप तक पहुंचाने की कोशिश की है। और सिर्फ उन नारियों के साथ ही नहीं, दिन भर में न जाने कितनी कितनी बहन बेटियों के साथ, कितनी महिलाओं के साथ गलत होता है। कुछ तो अखबारों में छप जाता है और कुछ बिना कहीं किसी को पता लगे ही ख़त्म हो जाता है, गुमनाम हो जाता है। तो आप कविता सुनिएगा कि एक एक नारी होने के नाते मैं अंदर से किस तरह से मुझे महसूस होता है कि आत्मा का क्रंदन हृदय भेदी प्रचंड, आत्मा का क्रंदन हृदय भेदी प्रचंड, भयाभय कृत है आक्रांता उदंड, भयाभय कृत है आक्रांता उदंड। और सुबक सुबक रो इधर उधर, सुबक सुबक रो इधर उधर, एक कोना मिल जाता जो किधर, एक कोना मिल जाता जो किधर, गुमनाम गुमशुदा सी होकर, गुमनाम गुमशुदा सी होकर मैं खुद को छुपा लूं आजीवन। जीते जी है ये कैसा मरण, जीते जी है ये कैसा मरण। आगे की पंक्तियां हैं कि फिर से दुर्योधन आया है, फिर से दुर्योधन आया है, अबला को नग्न कराया है, फिर से दुर्योधन आया है, अबला को नग्न कराया है। दरबारी फिर हैं चुप सारे, दरबारी फिर हैं चुप सारे, मूक सभी हैं लाज बिसारे। यानी कि लाज शर्मो हया खत्म कर दी है। मूक सभी हैं लाज बिसारे, इस बार न कान्हा तू आया, इस बार न कान्हा तू आया, क्यों न चीर हरण तूने रुकवाया, इस बार न कान्हा तू आया, क्यों न चीर हरण तूने रुकवाया। धृतराष्ट्र है फिर अंधा बहरा, धृतराष्ट्र है फिर अंधा बहरा, राजा की आंखों पर पहरा। राजा यानी हमारी सरकार, हमारा प्रशासन, हमारी सरकार का मुखिया। राजा की आंखों पर पहरा, भूखे भेड़िए निरंकुश छोड़ दिए, भूखे भेड़िए निरंकुश छोड़ दिए, अबलाओं के तन निर्वस्त्र किए। नौचा गोदा बलात्कार किया, काटा गोदा टुकड़ों में किया, नौचा गोदा बलात्कार किया, काटा गोदा टुकड़ों में किया। हर अबला चीख पुकार रही, हर अबला चीख पुकार रही, पर आया न अब तक पास कोई, पर आया न अब तक पास कोई। आगे सुनिएगा, ये बहुत ही गहराई वाली लाइन्स हैं और सुने कि जिस नारी से पैदा हुए हो तुम, उस पुरुष समाज के लिए बोला गया है जो कुकर्मी है, जो भयावह है, जो क्या बोलूं मैं, शब्द मेरे मुंह से नहीं निकल रहे हैं। जिस नारी से पैदा हुए हो तुम, लाज उसी की लूटी है, जिस नारी से पैदा हुए हो तुम, लाज उसी की लूटी है। हर माँ की कोख की मर्यादा, हर माँ की कोख की मर्यादा आज पड़ गई झूठी है, हर माँ की कोख की मर्यादा आज पड़ गई झूठी है। क्यों देवियों का पूजन करके भी, क्यों देवियों का पूजन करके भी दिल नारी के सम्मान से खाली है, क्यों देवियों का पूजन करके भी हृदय नारी सम्मान से खाली है। क्यों पुरुषों के मतभेद जो हों, क्यों पुरुषों के मतभेद जो हों, माँ बहन को पड़ती गाली है, क्यों पुरुषों के मतभेद जो हों, माँ बहन को पड़ती गाली है। अंतिम पंक्तियां सुनिएगा कि अब समय आ गया जब नारी, अब समय आ गया जब नारी निर्णायक युद्ध का घोष करे,
अब समय आ गया जब नारी निर्णायक युद्ध का घोष करे और असुर भी थर थर कांपते हैं। असुर भी थर थर कांपते हैं, शक्ति जब प्रलयकारी रोष करे। असुर भी थर थर कांपते हैं, शक्ति जब प्रलयकारी रोष करे। अब मध्यस्थों की प्रतीक्षा में, अब मध्यस्थों की प्रतीक्षा में, अब मध्यस्थों की प्रतीक्षा में अबलाओं को ना पड़ना है। अब किसी का सहारा नहीं लेना है। स्त्री को खुद के लिए खुद खड़े होना है। अब मध्यस्थों की प्रतीक्षा में अबलाओं को ना पड़ना है। बनकर सबला आंखें दिखला, बनकर सबला आंखें दिखला, ये समर उन्हीं को लड़ना है, ये समर उन्हीं को लड़ना है, ये समर उन्हीं को लड़ना है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। ये उस वक्त ये कविता लिखी गई थी, जैसा कि मैंने बताया है कि मणिपुर कांड हुआ था। उस वक्त मैं बहुत सिहर गई थी। बहुत मुझे अपने आप ऐसा लगता था, मैं इस देश में मैंने नारी जन्म क्यों लिया है, क्यों नारियों के साथ इस तरह से गलत होता है। और लोग आंख बंद करके सिर्फ मोमबत्ती जलाकर लोग सिर्फ सांत्वना दे रहे हैं, बोल रहे हैं कि बहुत निंदनीय हुआ है। अपने घर में, अपने चार्टर्ड प्लेन में बैठकर, अपने आलीशान महलों में बैठकर सिर्फ इतना कहते हैं कि बहुत निंदनीय घटना है। मेरा मन बहुत द्रवित है, सिर्फ इतना बोलते हैं। क्यों? ये इस कविता को लिखने में मेरे भाई, विशाखापट्टनम में मेरे भाई रहते हैं, श्री रजनीश तिवारी जी, जो कि खुद में एक बहुत बड़े साहित्यकार, कवि, लेखक हैं। और वो भी समाज के मुद्दे उठाते हैं और वो भी समाज के लिए ही तत्पर हैं, समाज के लिए अग्रसर रहते हैं। तो उनका बहुत बड़ा योगदान है इस कविता को। बहुत सारी चीज़ें उनके साथ मैंने मिलकर इस कविता को शब्दों के साथ पिरोया है। तो उनका बहुत बहुत आभार करना चाहती हूँ कि ये कविता इतनी अच्छी जाके बनी है।